यार मुझे भूख लग रही है, पढ़ने का आज मन लग रहा है जिससे तो पढ़ने का नहीं खाने का मूड है बार-बार। इसी कैसे पता चलो। ओए मेरे अंदर कुछ चिपतो नहीं, ये मन की बातें कैसे पता चल रही है इसे। कुछ खाने का देखा है मैंने आज, इसमें बर्गर देखा। काय बर्गर काय काय यार तेरे हाथ में से बर्गर जैसी हाँ खुशबू हाँ है। मेरा हाथ खा दो। कहीं तूने बर्गर मेरे बिना ही अकेले अकेले तो नहीं खा गया। चल मैं बात नहीं कर रही हूँ। और ये इसे थॉट्स कैसे पता चल रहे हैं मेरे। कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है। अरे दया से याद है, दया भाभी जेठालाल, जेठालाल से याद आया जलेबी फाफड़ा। यार उसे खाने के बाद तो घूमर घूमर घूम और ढोला वाली रात आयो पेडिगिरी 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 लायो रे।